अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल एंड अदर वीडियो। तो फ्रेंड्स, आज आप देख सकते हैं नई वीडियो जिसमें रेडमी का मॉडल है। ये इसका फ्रंट कैमरा वर्क नहीं कर रहा है। देखें, जैसे ही मैंने इसको प्रेस किया और ये ब्लर हो गया। उसके बाद इसमें दूसरा फॉल्ट ये आ रहा है कि इसका जो साउंड है वो वर्क नहीं कर रहा। यहाँ से अभी हम साउंड को प्ले करते हैं। यहाँ पे हम रिंग टोन वगैरह चेक करते हैं। देखिए, वहाँ पे हमने फुल वॉल्यूम किया तो कोई साउंड नहीं आ रहा। तो ये हमने सिनेमैटिक्स में टूल्स में चेक किया तो सीपीयू का फॉल्ट आ रहा है। तो अभी हम सेट को यहाँ से ओपन करते हैं। तो वीडियो को हम थोड़ा सा यहाँ पे फास्ट करेंगे और थोड़ा कट करेंगे। अगर ज़्यादा वीडियो लंबा कर देंगे तो फिर वीडियो जो है वो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो यहाँ से हमने सेट को ओपन किया, ऑफ कर दिया। यहाँ से अभी हम बोर्ड को निकाल लेते हैं, ठीक है। और यहाँ से अभी हम सीपीयू को रिबूट करूँगा मैं, ठीक है। तो यहाँ से कैमरे वगैरह भी इसके रिमूव कर देंगे। सीपीयू को रिबूट करना है हमने, ठीक है। तो फर्स्ट ट्राई आज इंशाल्लाह इसको हम रिबूट करेंगे। और यहाँ से भी हमने एंटीने को काट दिया ऊपर से। उसके बाद आपने यहाँ पे थोड़ी सी हीट रेजिस्टेंस टेप लगा ली है। तो सबसे पहले हम जो है इसकी साइडों से ग्लू रिमूव करेंगे, ठीक है। चारों तरफ से आईसी से जो ब्लैक पेस्टेड आईसी है इसको ग्लू रिमूव करेंगे। तो उसके लिए हमने ये कटर यूज़ करना है, ठीक है। ग्लू कटर इसको बोलते हैं, ये यूज़ करना है। तो सबसे पहले हमने चारों तरफ से यूज़ करना है। तो हीट गन मैं यूज़ कर रहा हूँ काटा 218 और यूवी में फ्लेक्स यूज़ कर रहा हूँ लाइफ का। और कटर मैं यूज़ कर रहा हूँ ये UUL2 का। हीट मेरी जो है वो तकरीबन 400 डिग्री सेंटीग्रेड पे है और एयर जो है मेरी वो 3 पे है, ठीक है। और यहाँ पे हमने देखे आईसी कितने आराम से उतार लिया। ये डी थोड़ी सी हमारी फास्ट है। यहाँ पे अभी हम पे यूवी डाल के पहले आईसी के पॉइंटों को बबल्स को बराबर कर देंगे। साथ थोड़ी बीचे पेस्ट आपने डालनी है ताकि रिबॉलिंग पेस्ट जो होती है उसको थोड़ा सा लगा लेना, ताकि जो हमारे बबल्स हैं वो लो टेम्परेचर पे आ जाए। वैसे जो कंपनी होते हैं वो उसके जो टेम्परेचर होते हैं वो ज़्यादा होते हैं, मतलब 270 300 तक यानी समथिंग प्लस होते हैं। तो इसको कम करने के लिए हम जो है वो 183 जो बीजे पेस्ट यूज़ करते हैं, ठीक है। जिससे हम आईसी वगैरह भी रिबूट करते हैं। तो उसको यूज़ करना है ताकि आप लो टेम्परेचर पे लेके आ सकें उसको, और इजीली आपकी जो आईसी की जगह है वो आप क्लीन कर सकें, ठीक है। तो यहाँ पे विक से हमने डीसोल्डरिंग की है। अब यहाँ से हम आईसी को सारा जो आईसी की जगह है जो पीसीबी पे वो सारी हम अच्छे तरीके से क्लीन करेंगे ताकि हमारे जितने भी बबल्स हैं वो सारे साफ़ हो जाएं। और फिर हम यहाँ से कटर से आप इसके बबल्स अच्छी तरह से साफ़ करें। उसके बाद हमें जो इनकी साइडों पे जो ग्लू रह जाती है, पेस्ट रह जाती है ब्लैक पेस्ट, उसको भी हम यहाँ से सारी साफ़ कर देंगे ताकि हम बाद में सीपीयू लगाते हुए कोई प्रॉब्लम ना हो, कोई मसला ना आए। तो यहाँ से सारी हम जो पेस्ट वो तकरीबन 200 डिग्री सेंटीग्रेड और एयर आपने 3 पे रखनी है। तो यहाँ पे रख के आपने ये आईसी से जितनी भी पेस्ट होती है ये सारी आपने रिमूव कर देनी है। आराम आराम से आहिस्ता आहिस्ता से आप वर्क करेंगे तो इंशाल्लाह ये आपका भी इसी तरह से हो जाएगा। ज़्यादा जल्दबाजी करेंगे तो डैमेज हो सकता है, सीपीयू ओपन करते हुए डैमेज हो सकती है। उसके बाद ज़्यादा ओवर हीट करेंगे तो eMMC भी डैमेज हो सकती है, UFS भी डैमेज हो सकती है, आईसी आपका ख़राब हो सकता है। टेम्परेचर आपने अपने हिसाब से रखना है। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि बोर्ड पे हमारी कुछ 1-2 जगह से स्क्रैच हो गया था, तो उसके लिए हमने यूवी मास्क का इस्तेमाल किया है। तो यहाँ से अभी हम यूवी मास्क इस्तेमाल करेंगे और हमारी जो स्क्रैचिंग है वो क्लियर हो जाएगी। ये इसलिए ताकि बाद में हमारी कोई बॉडी आईसी लगाते हुए बस आपस में शॉर्ट ना हो और ना ही बोर्ड में कोई शॉर्टिंग आए, ये इसलिए हम लगा रहे हैं।
ठीक है, इतनी कोई ज़्यादा स्क्रैचिंग नहीं हुई, एक दो जगह से बस गिल्लू करते हुए ज़रा सी हल्की हल्की स्क्रैचिंग होगी थी, तो इसलिए हम इसको यहाँ पे यूवी मास्क का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो यूवी मास्क का वो क्लियर कर दिया है। अभी हम इसी तरह से जैसे हमने बोर्ड को क्लियर किया, यहाँ से लैफ का पेस्ट यूज़ किया, उसके बाद रिबॉलिंग 183 वाली यूज़ की लो टेम्परेचर पे लेके आने के लिए। और यहाँ से देख सकते हैं अभी हम CPU को क्लीन कर रहे हैं। CPU को भी हमने इसी तरीके से क्लीन करना है जिस तरह से हमने बोर्ड को क्लीन किया है। ठीक है, तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं कि ये आपने बिल्कुल हल्के हाथ से इसका वर्क करना है, CPU का और बोर्ड का। और ये हल्के हाथ से आपने इसके ऊपर विक भी चलानी है। ठीक है, अगर आप ज़्यादा इसको दबाएंगे तो आपका CPU स्क्रैच हो जाएगा, बबल्स आपस में शॉर्ट हो जाएंगे। इस तरीके से आपने करना है ताकि आप विंडोज़ पे चला रहे हो और वो खुद चल रही हो, इस तरीके से आपने करना है। अगर ज़्यादा आप ज़ोर दबा के करेंगे तो स्क्रैच आ जाएंगे। यहाँ से भी अभी हमने गिलो कट कर लेनी है, सारी रिमूव कर देनी है जिस तरीके से हमने बोर्ड से रिमूव की थी। आहिस्ता आहिस्ता से करनी है आपने, ज़्यादा आपने कटर को दबाना नहीं है, वरना आपके जो आईसी है वो स्क्रैच भी हो सकता है। ठीक है, इजीली करनी है, आराम से सुकून से करना है आपने ये काम। और ये देखें अभी सारी हमने जो गिलो थी वो रिमूव कर दी है। हीट आपने 200 डिग्री सेंटीग्रेड पे रखनी है, ज़्यादा भी नहीं रखनी। एयर आपने 3 पे रखनी है, इजीली वर्क हो जाएगा, इजीली आपका CPU रिबॉल्व हो जाएगा। यहाँ से देखें हम अभी इसके पॉइंटों को जो है वो वॉश करें। ब्रश आपने थोड़ा सा हार्ड यूज़ कर लेना ताकि ऊपर जो पेस्ट वगैरह होती है, थोड़ी सी जो गिलो वगैरह होती है वो ज़रा हार्ड ब्रश से क्लियर हो जाती है, ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती रिमूव करने में। जैसे देखें मैंने अभी किया इसके रिमूव और बबल्स हमारे बिल्कुल क्लीन बन चुके हैं, साफ़ सुथरा आईसी हो चुका है, बोर्ड भी हमारा क्लियर हो चुका है। अब आईसी को रिबूल करना है CPU को, तो स्टेंसिल को आपने ले लेना है। तो हमारे पास इसकी CPU की जो ओरिजिनल स्टेंसिल आती है हम उसी से इसको रिबूल करेंगे और पेस्ट हम यूज़ करेंगे 183 वाली आईसी को रिबूल करने के लिए। यहाँ पे पेस्ट आपने लगा लेनी है। ठीक है, आराम सुकून के साथ वर्क करना है। ठीक है, तो यहाँ से आपने ट्यूजर रख के 300 डिग्री सेंटीग्रेड 250 पे रख के अभी तब भी आप रिमूव कर सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम आप 300 से रख लें। उसके बाद जब आपके मेल्ट हो जाए तो आपने कटर के साथ ऊपर से बबल्स को बराबर कर लेना है और दोबारा से आपने आईसी को हीट कर देना है। ठीक है, थोड़ा सा आपने पेस्ट और लगा के बबल्स को दोबारा बराबर कर लेना है। ठीक है, 2 बार आपने ये प्रोसेस करना है। ठीक है, ताकि बबल्स जो आपके हैं वो बराबर हो सकें, छोटे बड़े ना हो। अगर छोटे बड़े हो जाएंगे तो किसी जगह पे आपके बबल्स अगर रह जाएगा और किसी जगह आपका बबल्स छोटा हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा, तो आपकी जो सारी मेहनत है वो ख़राब हो जाएगी। तो इसलिए पहले ही आप ये छोटा सा वर्क कर लें, तो बबल्स आप पहले से ही बराबर कर लें। ठीक है, अगर आपसे एक दफ़ा नहीं हो रहा तो आप एक दफ़ा से दोबारा कर लें। ठीक है, 1-2 बार करेंगे आप, उसके बाद जब आपका हैंड हो जाएगा तो आप इजीली कर सकेंगे। ठीक है, तो अभी हमने यहाँ पे रोज़न का इस्तेमाल किया है आईसी को बिठाने के लिए। ठीक है, तो यहाँ से भी हम रोज़न का इस्तेमाल कर लेते हैं और रोज़न को हम पहले हीट कर लेंगे। ठीक है, 300 डिग्री सेंटीग्रेड पे। यहाँ पे देखिए हमने इसको हीट किया और हीट करके हम इसको क्लियर कर लेंगे ताकि हम इसके ऊपर आईसी रख के हीट यूज़ कर लें, ताकि पेस्ट जो है हम वो कम से कम यूज़ करें। ठीक है, कम से कम आप कोशिश करें पेस्ट यूज़ करें ताकि आपका आईसी कोई भी आईसी हो वो इजीली अपनी जगह पे बैठ सके। ठीक है, तो यहाँ पे हमने रोज़न का इस्तेमाल किया है। अब हमने जो है इस पर आखिरी प्रोसेस है हमारा जो CPU है उसको आपने ठीक अपनी जगह पे बैठाना है जहाँ पे इसके कट बने होते हैं। ठीक है, साइडों पे इसके एरर से बने होते हैं, उस एरर के बराबर रख के आपने इसको जो है रख के बिठा के उसके बाद आपने हीट जो है वो 380 पे यूज़ कर लेनी है और एयर जो है वो आपने 3 पे यूज़ कर लेनी है। ठीक है, तो यहाँ पे हमारी जो हीट रेजिस्टेंस टेप है वो थोड़ी सी
इस तरफ है, तो हम इसने इसको एडजस्ट कर लिया है, मैंने एडजस्ट कर लिया है। ठीक है, तो अब हम जो है वो CPU को लगाने लगे हैं। ठीक है, तो 300 डिग्री सेंटीग्रेड पे पेस्ट थोड़ी सी आपने, अगर आपको पेस्ट कम लगे तो आप थोड़ी सी साइडों पे लगा लें, ज़्यादा पेस्ट आपने यूज़ नहीं करनी। ठीक है, 380 डिग्री सेंटीग्रेड में मेरा टेम्परेचर है और एयर जो है वो 3 पे है। ठीक है, यहाँ पे तकरीबन आपने कोई 1 मिनट या 40 सेकंड तक आपने CPU को अच्छी तरह से हीट करना है। जब ये अच्छी तरह से हीट हो जाएगा, अपनी जगह पे बैठ जाएगा, तो इजीली आपको पता चल जाएगा कि यहाँ से इसकी जो पेस्ट है वो बाहर आना शुरू हो जाएगी। ठीक है, जब पेस्ट बाहर आना शुरू होगी तो फिर आपने CPU को थोड़ा सा मूवमेंट कर देना है, मूवमेंट दे देंगे और आपको इजीली पता चल जाएगा कि हमारा CPU अपनी जगह पे फिक्स हो चुका है। ठीक है, यहाँ पे अभी देखें थोड़ा सा मैंने टाइम लिया है ताकि मैं इसको अच्छी तरह से हीट कर सकूँ। थोड़ी सी यहाँ पे हम पेस्ट डाल देंगे, पेस्ट जो है वो मुझे कम लग रही है, यहाँ पे हम पेस्ट लगा के थोड़ा सा और अच्छी तरीके से इसको हीट करके, ये देखें हमने हीट किया और वहाँ देखें आपको जो है वो पेस्ट जो है वो बाहर नज़र निकलती हुई नज़र दिखाई दे रही है। और यहाँ से अभी हम हल्का सा CPU को मूवमेंट देंगे, ये देखें मूवमेंट दिया हमने, CPU हमारा बिल्कुल फिक्स अपनी जगह पे बैठ चुका है। ठीक है, तो अभी हम इसको एक 10-15 सेकंड के लिए छोड़ देते हैं। उसके बाद हम जो है दोबारा इसको चेक करेंगे, सेट ऑन करते हैं तो देखते हैं। तो यहाँ पे हमें जो है CPU हमने जो पहले ट्राई की थी, हमारा CPU जो है वो अपनी जो है वो नहीं बैठा था सही, इसको दोबारा हमने रीवॉल्व किया था और दोबारा अपनी जगह पे लगाया। तो फिर यानी कि हमारा ये सेकंड ट्राई में हुआ था, फर्स्ट ट्राई में हमारा जो सेट था वो डेड हो गया था। तो सेकंड ट्राई में हमारा सेट जो है ये भी हम चेक करने लगे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे अभी हम इसको चेक करते हैं जी। यहाँ पे अभी हम कैमरे वगैरह सब लगा के ओके करते हैं ताकि हम इसको दोबारा से चेक कर सकें। फर्स्ट ट्राई में हमारा तो काम जो है वो अनसक्सेसफुल हो गया था, तो अभी सेकंड ट्राई में हम चेक करते हैं कि काम हमारा जो है वो सक्सेसफुल हो गया है या नहीं हुआ। तो इंशाल्लाह भी हम इसको लगा के चेक करते हैं। तो आपने जब बोर्ड उठाना है तो ऊपर वाली साइड से आपने बोर्ड को रखना है। ठीक है, नीचे वाली साइड से आपने बाद में रखना है, क्योंकि इसका बोर्ड का एक कॉर्नर जो है वो इसकी जो ये रिंग है इसके अंदर जाता है, तो तब जाके इसका बोर्ड सही बैठता है। तो यहाँ पे हम सबसे पहले इसको हम पेड़ चार्जर पे लगा लेंगे, तो वहाँ से हमें इस सेट की कंडीशन पता चल जाएगी कि हमारा सेट किस कंडीशन में आया हुआ है। तो यहाँ पे भी हमने लगा दिया चार्ज और ये देखें जी हमारा सेट जो है वो ऑन हो गया है। हम पेड़ मीटर सेट ऑन हो गया जी। अभी साउंड आ गया, देखें साउंड आ गया, साउंड ओके हो गया। अभी ऑन करके कैमरा वगैरह चेक करते हैं, यहाँ पे देख लेते हैं। यहाँ पे फ्रंट कैमरा डन, बैक दोबारा से साउंड चेक कर लेते हैं। साउंड ओके, साउंड ओके, काम हमारा सक्सेसफुल हो गया। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें।